अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, फर्स्ट हो गया आज 14 अगस्त। जी असर भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत जज्बात ही बड़े होते हैं। एक बार फिर से जाम भाई, एक बार फिर से असुर भाई, आप भी कहेंगे? नहीं बोल, जाते कहीं नहीं शबाब भाई, जाते कहीं नहीं। क्या किया? असुर भाई, व्हाट इज दिस सुक्का मुर्गा? बहुत इतना तो यार एक्सपीरियंस है, बचपन से बाइक चला रहे हैं। और नहीं होते वो, टेंशन नहीं लेनी। ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਲਿਆ ले जी, 14 अगस्त है, रौनक है फुल माल रोड पर इस टाइम। और ये हमारी रौनक तो शबाब भाई हैं, जो कि दुबई से वापस आए हैं स्पेशली 14 अगस्त के लिए। फैमिली भी है इधर।